गाए जाऊँ आम आज शर्मिष्ठा घर को सेठी जीवु माने देसी कुकुड़ा हवा फाइनाल। तो गोटे देसी कुकुड़ा देखो कटाकटी चली कटाकटी पर से देसी कुकुड़ार विभिन्न प्रकार आइटम ता सहित अंडा आणिकी दिगला। तो आम प्रथम खाईदेलु खाई सारा पर तार गोटे स्पेशल झोल बनाई से झोल को लेकिन बस भात चिकेन रोटे स्पेशल झोल देखो केमती पीस हो पूरा लेग पीस ता सहित कलिजा वाला पीस भी पूरा मो पाखे अच्छी आ पतला झोल कराई कारण देसी कुकुड़ा टी पतला झोल भल लगे ना आउ पापड़ आ डेरी नक मुझे खाଇବା स्टार्ट कली बहुत डिलीशियस होती।